दोस्तों जी वॉशिंग मशीन है सैमसंग की टॉप लोड। ये पानी ले रही है, उसके बाद ही 4C एरर आ रहा है। कई बार दोस्तों हमारा इनलेट वाल्व ख़राब होता है, बट इसमें दोस्तों इनलेट वाल्व ठीक है। जैसे पानी लेती जा रही है नीचे से दोस्तों पानी ड्रेन होता जा रहा है साथ में, तभी में ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। इसमें जो ड्रेन वाल्व है उसमें जहाँ तो कॉइन वगैरह होगा, यहाँ दोस्तों कचरा वगैरह फंसा होगा। आप जैसे इसको साफ़ करोगे इसकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर आपको इसकी फुल वीडियो चाहिए वो हमारे यूट्यूब चैनल पे अवेलेबल है, वहाँ पे आप जाके देख सकते हो और प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो।